तो हेलो गाइस, आ चुके हैं आज की न्यू वीडियो में। आज मैं आपको बताने वाला हूँ इंडियन बाइक का 3D गेम के मोबाइल से कैसे ट्रेन को चलाएं। पहले आपको अपने मोबाइल पे जाना है, एक कंट्रोलर मिलेगा, उस पे जाना है, उसमें आपको ट्रेन का मिल जाएगा। पहले मैं आपको हॉर्न बजाइए, उसके बाद मैं आपको इंजन फॉरवर्ड करके दिखाता हूँ। ये इंजन फॉरवर्ड हो गया, फिर आपको फिर से जाना है, फिर आप इंजन बैकवर्ड कर सकते हैं, इंजन ब्रेक कर सकते हैं, इससे आप स्टिकी बम एक्टिवेट कर सकते हैं। तो लाइक्स एंड सब्सक्राइब, आज का 200K लाइक्स गेम है, तो प्लीज़ गाइस लाइक्स एंड सब्सक्राइब कर देना टू नेक्स्ट वीडियो।